अभी कुछ तैयारी चल रही है, बड़ा तेज़ से सुबह ही प्लान बना है। पहले अर्ली मॉर्निंग था, फिर उसके बाद वो कैंसिल हुआ क्योंकि बारिश ज़्यादा हो गई। तो फिर उसके बाद हुआ ये कि हमने सोचा कि कर ही लेते हैं प्लान अब, क्योंकि दिल तो चाह रहा था। ऊपर से कराची में मौसम भी ऐसा बड़ा कभी कभी आता है। हम लोग बाहर निकले तो हम लोगों को दिखा कि मौसम ज़बरदस्त है, तो हम लोग को दिल किया कि हम लोग क्यों ना जाके ब्लॉग या फिर कहीं दूर जाके कुछ और वीडियोस बना लें, क्योंकि सिर्फ नाश्ते में कोई नहीं बना। सामान जाएगा आई थिंक ये केटल और पकोड़े तलने के लिए, और आलू का पकौड़ों का बैटर और पकोड़े तलने के लिए। और क्या क्या कर सकते हैं हम लोग, ये बॉटल सारी जाएंगी ना? यस, ले जाओ सारी। अपनी गाड़ी
बाय द वे इन सबसे मैं आपको इंट्रोड्यूस करा दूँ, उमर, हसन, आयरा और ये साथ हमारे हैं अनम जो कि अभी और उसको तो जानते हैं आप लोग। मेरा भाई है। लोगों को पता होना चाहिए। बाय द वे मैं आपको दोबारा बता दूँ, ये मेरा भाई है, ये देख लें, मेरा भाई है। ओके ये भाई है मेरा, ये भाई है मेरा। ये ऐसे नहीं आना चाहिए, ये ऐसे आना चाहिए ताकि पानी दे। पानी के साथ रखें। लिटरली माय बेबी। सही है, फिर तो टच होना चाहिए। शायद ये रेफरेंस
बहुत झूठ नहीं यार Yeah. Put your ass back. Put your ass back. तकलीफ फरमाइए. Exactly. तकलीफ है. और ये हाँ लैंग्वेज से जल्दी बदल गई कीचड़ लेके नहीं कंजर लेके. हाँ एक बार बोला था मुझे बोले वो डिक्की में भी ना बारिश हुई तो नमी वाली हवा जाती है. नमी वाली हवा का मतलब ये बात